राष्ट्रीय अध्यक्ष खासदार बॅरिस्टर असुद्दीन ओविसी प्रदेश अध्यक्ष माननीय खासदार इम्तियाज जलील यांच्या मार्गदर्शनाखाली अहमदनगर एम आय एम यांच्या वतीनं जिल्हाधिकारी यांना निवेदन विशाळगड घटनेचे गांभीर्य लक्षात घेता या प्रकरणातील सत्य पडताळून पहावे तसेच याबाबत घटनेची गड़ सखोल चौकशी करून दोषींवर कायदेशीर कारवाई करण्यात यावी गजापूर विशाळगडमध्ये झालेली घटना निंदनीय आहे ज्यामध्ये अतिक्रमणाच्या नावाखाली विशेष करून मुस्लिम समाजाच्या धार्मिक स्थळांना मस्जिद दर्गा आणि धार्मिक पुस्तके पवित्र कुराण यांची विटंबना करण्यात आली आहे तसेच विशेष करून मुस्लिम समाजाच्या घरांना टार्गेट करण्यात आले या झालेल्या भ्याड हल्ल्याचा जाहीर निषेध एमआयएमच्या वतीनं करण्यात आला राजापूर कोल्हापुर में जो घटना हुई उसका ऑल इंडिया मजलिस मुस्लिमीन जहर निषेध करती है उसका कंडेम करती है क्योंकि जो हिंदुत्ववादी संगठना जो समाज कंटक है वो लोगों ने जो हमारे मस्जिदों पर हमला किया जो ऐसा लग रहा था कि 6 दिसंबर फिर से दोहराया जा रहा है वहाँ पर छोटे बच्चे महिलाएं हैं उनको घर में घुस के उनकी तोड़फोड़ की गई गाड़ियों का नुकसान किया गया ये जुल्म के खिलाफ मजलिस हमेशा आवाज़ उठाते आई है और इन उठाते रहेंगे बस हमारी एम आई एम की तरफ से ये मांगनी है कि जो जुल्म कर रहा है जो भी आपके जो समाज कंटक है उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाए आज अहमदनगर जिला कलेक्टर ऑफिस में अहमदनगर शहर की तरफ से एम आई एम और अहमदनगर शहर मुस्लिम की तरफ से एक निवेदन दिया गया जो पिछले इतवार के रोज़ चौदह जुलाई को कोल्हापुर जिले में विशालगढ़ और गजापुर इस जगहों पे जो हिंदू रक्षक और हिंदू संगठनों ने जो वहाँ पे अल्पसंख्यक समाजों को टारगेट बना के उनके घरों को अतिक्रमण है और दुकानों में अतिक्रमण है इसे बता के उनके घरों का नुकसान किया साथ ही साथ वहाँ पर दरगाह का और मस्जिद का भी नुकसान किया और मस्जिद को उन्होंने हथौड़े से और पुरा डी से इसे तोड़ने की कोशिश की हाँ आप बोलो हम इसका निषेध करते हैं और आज हमने कलेक्टर साहब को कुछ प्रमुख मांगने की इसमें जो भी गुनहगार है उनके ऊपर यूपीए के अंतर्गत सबसे सब, सब उनके कड़क कार्रवाई करने की करने के लिए उनको मांगनी की उसके साथ कुछ वहाँ पर गवर्नमेंट के अधिकारी पुलिस कर्मचारी उपस्थित थे उन्होंने भी वहाँ पे सिर्फ देखने की भूमिका रखी तो उनके ऊपर भी निलंबन किया जाए ऐसी भी हमने एक मांगनी की वहाँ पर जो अल्पसंख्यक समाज का नुकसान हुआ उस तो वो भी नुकसान भरपाई सरकार की तरफ से देने के लिए हमने उनसे कहा साथ ही साथ जिस लो, जो लोग वहाँ पे जख्मी हुए उनको भी हर एक जन को एक पाँच पाँच लाख की सरकार की तरफ से महाराष्ट्र गवर्नमेंट की तरफ से मदद की जाने के लिए उनसे निवेदन दिया गया मस्जिद पे हमला करने वाले को सजा दो सजा दो जुल्म करने वालों को सजा दो सजा दो मस्जिद पे हमला करने वालों का सजा दो मस्जिद पे हमला करने वालों को सजा दो मस्जिद पे हमला करने वालों का सजा दो जुलम करने वालों का शहीद से शहीद से जुल्म करने वालों को मस्जिद पे हमला करने वालों को सजा दो सजा दो मस्जिद पे हमला करने वालों को सजा दो सजा दो जुल्म करने वालों को सजा दो जुल्म करने वाले